एक बार की बात है। घने जंगलों और घुमावदार नदियों से घिरे एक छोटे से गांव में मैक्स नाम का एक छोटा लड़का रहता था। मैक्स एक जिज्ञासु और साहसी लड़का था, जो हमेशा अपने आसपास की दुनिया को जानने के लिए उत्सुक रहता था। उसे गांव में बहादुर छोटे खोजकर्ता के रूप में जाना जाता था। एक दिन मैक्स ने जंगल में छिपे एक झरने की खोज करने के लिए यात्रा शुरू करने का फैसला किया। गांव वालों ने उसे झरने की खूबसूरती की कहानियां सुनाई थीं, लेकिन साथ ही उसे रास्ते में आने वाले खतरों से भी आगाह किया था। बिना रुके मैक्स ने एक छोटा सा बैग पैक किया, अपने परिवार को अलविदा कहा और अपने साहसिक कार्य पर निकल पड़ा। जब वह जंगल से गुजर रहा था, तो मैक्स को कई बाधाओं का सामना करना पड़ा। उसे घने झाड़ियों से गुजरना था, तेज बहती धाराओं को पार करना था और खड़ी पहाड़ियों पर चढ़ना था। लेकिन उसने दृढ़ता से काम लिया और अपनी त्वरित सोच और संसाधनशीलता का उपयोग करके हर चुनौती को पार किया। घंटों चलने के बाद मैक्स ने आखिरकार झरने की दूर से गर्जना सुनी। उसका दिल उत्साह से धड़क रहा था। उसने अपनी गति तेज कर दी और जंगल के अंतिम हिस्से से गुजरने लगा। और फिर अचानक उसने सबसे लुभावने दृश्य को देखा जो उसने कभी देखा था। झरना एक चट्टानी चट्टान से नीचे गिर रहा था, जिससे एक धुंधली चादर बन गई जो मैक्स को इंद्रधनुषी रंग की आभा की तरह घेरे हुए थी। पानी की आवाज लगभग बहरा कर देने वाली थी, लेकिन मैक्स को शांति और आश्चर्य की गहरी अनुभूति हुई। उसने कभी इतना जीवंत महसूस नहीं किया था। झरने की खोज करते समय मैक्स ने गिरते पानी के पीछे एक छिपी हुई गुफा की खोज की। अंदर उसने प्राचीन नक्काशी और प्रतीक पाए, जो एक लंबे समय से भूली हुई सभ्यता की कहानी कह रहे थे। मैक्स को एक सच्चे खोजकर्ता की तरह महसूस हुआ, जो सदियों से छिपे रहस्यों को उजागर कर रहा था। जैसे ही सूरज ढलने लगा, मैक्स अनिच्छा से झरने से चला गया, यह जानते हुए कि उसे गांव वापस लौटना है। लेकिन वह अपने अनुभव से हमेशा के लिए बदल गया। उसने साहस और दृढ़ संकल्प की एक नई भावना की खोज की थी, और वह जानता था कि वह हमेशा अज्ञात अनदेखे की ओर आकर्षित होगा। उस दिन से मैक्स पूरे देश में बहादुर छोटे खोजकर्ता के रूप में जाना जाने लगा। और यद्यपि उन्होंने और भी कई साहसिक कार्य किए, लेकिन वे छिपे हुए झरने की खोज के रोमांच को तथा उससे उत्पन्न हुए आश्चर्य की भावना को कभी नहीं भूले।